मैंने प्लेट भर दी। शाबाश बेटा। पापा मेरी बारी। पापा मैंने भी इतने सारे रख दिए। ठीक है नितिन, अब अभी मैंने कुछ देखा नहीं। कर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन वीडियो को देखने से पहले हे भोलेनाथ जो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखेगा उसके घर को खुशियों से भर देना और मुझे आशीर्वाद दीजिए। खुश रहो बेटा।